अहमद मीर साहब, एक तो सबसे पहले हम अगर जायज़ा लें जो दावा किया जा रहा है मईशत की तरक्की का, उसको भी अब कैसा समझते हैं, जबकि इन हालात में हुकूमत को एक दबाव का सामना भी है, फिर ग्रुप बंदी की बात भी की जा रही है। आपने भी एक आर्टिकल लिखा था जिसमें आपने कहा था 22 MNA जो हैं वो इस वक्त अपोजिशन के साथ जो है वो राब्ते में हैं, लेकिन हुकूमत तो दावेदार है कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर सियासतदान, 4 सीनियर सियासतदान मुस्लिम लीग नवाज के अंदर शरीफ बरादरान का पत्ता काटने को तैयार हैं। मलिक साहब बहुत शुक्रिया। ऐसा करते हैं मलिक साहब के, या तो आप मुझे लाहौर बुला लें या मैं आपको इस्लामाबाद बुला लेता हूँ। जी जी, तो इस तरह करेंगे कि आप अपना कैमरा साथ ले लीजिएगा, ठीक है, और अगर मुनासिब समझें तो हुकूमत का कोई वजीर जो है उसको भी साथ ले लेंगे। बिल्कुल ठीक। और मार्केट में चले जाएंगे, माल रोड पे चले जाएंगे, इस्लामाबाद में आपरा मार्केट के आसपास चले जाएंगे और रैंडमली लोगों से पूछ लेंगे, जी बताएं जी कि पाकिस्तान में वजीर आज़म साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान में मुआशी तरक्की हो रही है और जो GDP है वो बढ़ रहा है, तो आपका क्या ख्याल है? तो उसके बाद फिर आपके साथ और मेरे साथ जो होगा उसका जिम्मेदार कौन होगा? तो ये मैं ये समझता हूँ कि ये इस तरह के दावे करना जो है ये अपने आप को धोखा देने के मुतरादिफ है। आप अवाम को धोखा नहीं दे रहे, आप अपने आप को धोखा दे रहे हैं। और ये सिर्फ इमरान खान की बात नहीं है। पता नहीं, मैं इतने सालों से देख रहा हूं कि ये जो इस्लामाबाद में जो इक़्तिदार के ईवान है और ख़ास तौर पे जो वज़ीर आज़म की कुर्सी है, इस पे जो भी बैठता है ना, उसके साथ पता नहीं क्या होता है कि वो इस तरह की बातें करनी शुरू कर देता है। तो अब इमरान खान साहब ने ये जो बात की है, मैं इससे इत्तेफाक नहीं करता बड़े अदब के साथ, और बल्कि मैं बड़े अदब के साथ आपके ज़रिए चैलेंज करता हूँ कि खान साहब जो है वो आपको और मुझे साथ ना लेके जाएं, कोई और तीसरा बंदा ले जाएं। और जिस तरह वो कभी कभी इस्लामाबाद में गाड़ी पे निकलते हैं, पीछे फैसल जवेद साहब बैठे होते हैं, तो फैसल जवेद साहब को ले लें साथ में, और आप पूरा मार्केट में रुक जाएं, आगे कराची कंपनी में चले जाएं, या कभी लाहौर के दौरे पे जाएं तो वहां पे अनारकली में चले जाएं, किसी और जगह पे चले जाएं, लोहारी, मोची गेट, कहीं पे चले जाएं, कराची में चले जाएं, तारक रोड पे चले जाएं, और एक दफा लोगों से पूछ लें कि जनाब आपके साथ हो क्या रहा है, तो फिर लोग खुद ही बता देंगे कि असल सच्चाई क्या है। तो इसलिए मैं समझता हूं कि ये जो वो कहते हैं ना एमको की जन्नत, उससे हमें निकलना चाहिए। और कोई लफ्ज अगर मेरा सख्त है तो उसकी मैं माजरत चाहता हूं, लेकिन ठीक है, ये आजकल जब आप किसी मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास का बंदा भी हो ना, उसके सामने भी जब आप कहते हैं ना कि पाकिस्तान में मुआशी तरक्की हो रही है और हालात बड़े बेहतर हो रहे हैं, तो वो लोगों को आग लग जाती है। बिल्कुल ठीक है। और लोग कहते हैं यार हमें तो बिजली के बिल और गैस के बिल और पानी के बिल नहीं दिए जा रहे, हम तो बिल नहीं दे पा रहे। और लेकिन ये सब जैसा कि आपने कहा ना कि अगर हम बाहर निकलें, लोगों से बातचीत करें, कैमरा सामने लेके जाएं, तो उसके बाद जो सोशल मीडिया पे कंपेन चलती है, जो गालियां दी जाती हैं, जिस रद्द-ए-अमल का इजहार किया जाता है, क्या अवाम की बात सुनना नहीं चाहते हुक्मरान, या वजह क्या है? देखिए, वो बेचारे लोग, कुछ यूट्यूबर्स हैं, कुछ सोशल मीडिया पे इन्होंने अकाउंट्स बनाए हुए हैं। वो अहमद जवाद साहब ने तो बता दिया ना, ये 150-200 लोग हैं और सारे पेड हैं। और एक वजीर आजम साहब ने, एक डॉक्टर साहब जो है उनको सोशल मीडिया की जिम्मेदारी दी हुई है, तो वो पेमेंट करते हैं इन सबको। तो इन बेचारों की रोजी लगी हुई है, तो वो रोजगार कमा रहे हैं अपना। तो मलिक साहब, ये जो होता है ना सोशल मीडिया, ये पब्लिक ओपिनियन का आकाश नहीं होता। बिल्कुल ठीक। अब अगर ट्विटर पे या फेसबुक पर मेरे कई लाख फॉलोअर हो जाएं, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि मैं पाकिस्तान का बड़ा मकबूल तरीन सहाफी हूँ या सियासतदान हूँ। आपको याद है ना कि परवेज मुशर्रफ साहब जो हैं, फेसबुक पे उनकी फॉलोइंग कितनी थी, तो वो गलतफहमी का शिकार हो गए, और अच्छे वाले पाकिस्तान से चले गए थे, और वो 2013 के इलेक्शन से पहले पाकिस्तान वापस आए। कराची एयरपोर्ट पे 150 बंदा भी नहीं आया उनके इस्तकबाल के लिए। तो हमारे सामने मिसालें मौजूद हैं। ये जो सोशल मीडिया पे लोग गालियां दिखाते हैं, जो गाली गलोच ब्रिगेड है, ये गाली गलोच ब्रिगेड जो है बेचारा पेड है, इनको गालियां निकालने के पैसे मिलते हैं, इनकी रोजी लगी हुई है। तो अगर वजीर आजम साहब या उनके जो साथी हैं वो समझते हैं कि सोशल मीडिया पे गालियां निकलवा के तो अवाम की जो आवाज है उसको दबाया जा सकता है, तो ये बात ठीक नहीं है। ये परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में भी ऐसा होता था। और मैं आपको बताऊं, मुझे अच्छी तरह याद है, ज्यादा पुरानी बात नहीं है, कि जब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, जी, तो उस दौर में भी जब हम हुकूमत की किसी पॉलिसी पे तनकीद करते थे,
तो उस वक्त भी हमें तनकीद का निशाना बनाया जाता था, उस वक्त भी एक सोशल मीडिया सेल काम कर रहा था। बिल्कुल ठीक। तो उनको भी समझ नहीं आई और अब पीटीआई को भी समझ नहीं आई, मुशर्रफ साहब को भी समझ नहीं आई थी। तो गुजारिश ये है कि ठीक है कि सोशल मीडिया की आजकल के ज़माने में बड़ी अहमियत है, लेकिन इसके बावजूद अगर सोशल मीडिया फॉलोअर जो हैं, वो अगर उनको बुनियाद बना लें मकबूलियत का, तो फिर तो ट्रंप को अमेरिका का इलेक्शन जीत जाना चाहिए था। ट्रंप के फॉलोअर ज़्यादा थे, बाइडेन के कम थे। तो ये गलतफहमी में लोग पड़ जाते हैं, उनको इस किस्म की गलतफहमियों से निकलना चाहिए। हम अमीर साहब, आपने भी एक आर्टिकल लिखा जर्मन खबर रसा इदारे में, जिसमें आपने कहा था कि 22 अरकान जो हैं वो राब्ते में हैं इस वक्त अपोजिशन के साथ, जबकि हुकूमत दावेदार है कि 4 सीनियर तरीन लीडरशिप जो है वो मुस्लिम लीग नवाज के शरीफ बरदरान से अलग होकर उनका पत्ता काटना चाहती है। दोनों लोग दबाव में, अपोजिशन भी दबाव में है और हुकूमत भी अपने ही लोगों से दबाव में है। नसरुल्लाह मलिक साहब, ये जो DW पे मैंने जो कॉलम लिखा था, ये कॉलम दरअसल एक इशाइये का आंखों देखा हाल था, और उस इशाइये में नूर आलम खान साहब जो हैं उनके बारे में मैंने लिखा था कि वो साफ साफ ये बिलावल साहब को बता रहे थे कि मैंने अगला इलेक्शन तहरीक इंसाफ के टिकट पर नहीं लड़ना। उस वक्त तक नूर आलम साहब ने ना तो कौमी असम्बली में तकरीर की थी, ना ही उन्होंने कोई खुल के ऐलान बगावत किया था, ना उनको कोई नोटिस जारी हुआ था। लेकिन उस कॉलम के बाद फिर वो उनको पूछा गया, और तो उन्होंने कहा हाँ जी मैंने ये बातें की हैं। तो फिर उन्होंने असेंबली में भी बात कर दी। अब नूर आलम खान साहब अकेले नहीं हैं। मसला ये है कि जो आप जो उस वक्त जो फिगर 22 थी, उसमें 2 या 3 का इजाफा हो चुका है, वो 25 हो चुके हैं। अब उसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि उसमें जो 20 हैं, 20 जो हैं वो मुस्लिम लीग नून की टिकट लेना चाहते हैं। वो चाहते हैं जी मुस्लिम लीग नून हमें एश्योरेंस दे कि अगले इलेक्शन में हमें मुस्लिम लीग नून की टिकट मिलेगी, और उनका ताल्लुक है पंजाब, सेंट्रल पंजाब से और साउथ पंजाब से। उसमें तकरीबन 12 जो हैं वो साउथ पंजाब के हैं और 8 आदमी जो हैं वो सेंट्रल पंजाब के हैं। अब मुस्लिम लीग नून के साथ प्रॉब्लम ये है कि ये मैंने राना सनाउल्लाह साहब से भी ये बात पूछी थी, और उन्होंने मुझे कंफर्म भी की और समझाई भी। वो ये कहते हैं जी कि साउथ पंजाब में तो हम एडजस्ट कर सकते हैं, साउथ पंजाब में तो हमारे पास गुंजाइश है, वहां पे तो हम टिकट की यकीन दहानी करवा सकते हैं। सेंट्रल पंजाब में हमारे पास गुंजाइश बहुत कम है, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे लोग हारे हैं तहरीक इंसाफ से या हरवाए गए हैं, तो उनका फर्क जो है वो 2000 का है, 3000 का है, ज्यादा से ज्यादा 5000 का है। तो साउथ पंजाब वालों को हम दे सकते हैं यकीन दहानी, सेंट्रल पंजाब वालों को नहीं दे सकते। 5 आदमी जो हैं उनमें से एक जो है उसका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, 4 जो है हुकूमत की इत्तेहादी जमात से ताल्लुक है, उनका ताल्लुक सिंध से है, वो पीपल्स पार्टी से टिकट लेना चाहते हैं। तो एक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से है, वो JUI से टिकट लेना चाहते हैं। JUI, मेरी इतला के मुताबिक JUI ने उनको यकीन दहानी करवा दिया है कि आप अगर हमारी पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दें तो हम आपको यकीन दहानी करवा दें। अब ये